Hello everyone, I am an English trainer. So welcome back to my YouTube channel. So guys, today I would like to discuss about used to in present. Aaj hum used to ka use present mein karenge. Use of is am are ke saath. Right friend? So friends, let's start the class. So friends, maine yahan pe jo topic ko naam diya hai, ye present mein hai. Used to ka use kar rahe hum aur ye iska part 2nd hai. So friends, yahan pe humne sabse pehle subject likha rule mein. Then is am are. इज एम आर का यूज कर रहे हैं हम यहाँ पे. इसका यूज किया जाता है ही सी इट एनी नेम के साथ, एम का आई के साथ, आर का मोर देन वन, वी दे यू के साथ, राइट. और इसका यहाँ पे उसके बाद हमने ऐड किया यूज टू. यूज टू का मतलब है आदि हूँ, वह गाना गाने की आदि है, मैं अंग्रेजी बोलने का आदि हूँ और वे क्रिकेट खेलने के आदि है. उस साउंड के लिए हमने इज एम आर का यूज टू के साथ करे. देन वर्ब की फर्स्ट हूं, देन आएंगी और फाइनली क्या लिखा है यहाँ पे ऑब्जेक्ट का, राइट फ्रेंड. सो फ्रेंड्स फॉर एग्जांपल देखिए, आई एम यूज्ड टू टीचिंग इंग्लिश, मैं अंग्रेजी पढ़ाने का आदि हूं. नेक्स्ट एग्जांपल है फ्रेंड्स यहाँ पे, ही इज used to taking tea, वह चाय पीने का आदि है. Next example है friends यहां पे, she is used to cooking food. She is used to cooking food. So friends यहाँ पे verb की first form और ing लगाना जरूरी है, right friends? I hope you understand. Next example है friends यहाँ पे, they are used to playing cricket. वे cricket खेलने के आदि है. नेक्स्ट एग्जाम्पल है फ्रेंड्स यहाँ पे, रवि इज यूज टू सिंगिंग ए सॉन्ग, रवि गाना गाने का आदि है. सो फ्रेंड्स इट्स वेरी स्मॉल वीडियो फॉर यू गाइस, एंड इफ यू वांट टू टेक स्क्रीनशॉट ऑफ दिस वीडियो प्लीज टेक इट. सो फ्रेंड्स यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल. सो फ्रेंड्स जिन भी लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, उसी के बगल में बेल आइकन से जरूर प्रेस कीजिएगा, बिकॉज जो आने वाली वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी. सो फ्रेंड्स कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करना ना भूलिएगा. सो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल देन नाइस मीटिंग टू यू, थैंक यू वेरी मच एंड कीप प्रैक्टिसिंग.